हेलो गाइस, वेलकम टू माय न्यू ब्लॉग वीडियो। तो गाइस आप लोग कैसे हैं? आई हो आप लोग स्वस्थ होंगे, मस्त होंगे। तो गाइस मेरा ब्लॉग तो कि बहुत दिन से नहीं आ रहा था। पहले शूट वगैरह हो रहा था तो ब्लॉग आ रहा था, लेकिन बीच में मेरा ब्लॉग नहीं आ रहा था। तो मैंने सोचा क्यों नहीं अब प्रैंक वीडियो स्टार्ट किया जाए। तो मैंने एक प्रैंक वीडियो बनाया जो कि शूट वगैरह सब चीज़ करके आ चुका है, एडिटिंग वगैरह सब चीज़ हो चुका है और वीडियो अपलोड हो चुका है। जाइए आप लोग वीडियो को देखिए और एंजॉय कीजिए। और आप लोग बताइएगा इससे अच्छा मैं और क्या कर सकता हूँ, कमेंट आप लोग जरूर बताइएगा। और आगे से कोशिश करूँगा कि मैं उससे अच्छा करूं। और ये जो वीडियो बनाया है बहुत ही मुश्किल से बनाया है, डर भी लग रहा था और शर्म भी लग रहा था। तो कोई नहीं, आप लोग वीडियो को जाके देखिए और एंजॉय लीजिए और बताइएगा इससे अच्छा मैं और क्या कर सकता हूँ। Oh, no, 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 no. Oh, no, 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 no. Oh, no, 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 no. No, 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 no. Oh, no, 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 no. ओ पता नहीं जी कौन सा नशा No, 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 no. ये फंस गया सी है। No, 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 no. No, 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 no. तो गाइस आप लोग को ये वीडियो कैसा लगा आप लोग कमेंट में जरूर बताइएगा। और अगर थोड़ा सा भी अच्छा लगा और इससे अच्छा अगर प्रैंक वीडियो आप लोग को देखना पसंद है तो आप लोग इस चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं और इस वीडियो को लाइक कर सकते हैं और बेल आइकन ऑल कर दीजिएगा, ताकि मैं कोई भी वीडियो अपलोड करूँ तो सबसे पहले आप तक जाए और आप देख के एंजॉय ले। बाकी मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय, आई लव यू, टेक केयर।